1 वर्ष के बच्चे के लिए अगर किसी को कुकर खांसी हो गई है, जिसे कुत्ता खांसी भी बोलते हैं, और आपके वहाँ किस नाम से जाना जाता है, वो कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजिए ताकि स्थानीय लोग भी जानकारी प्राप्त कर लाभ प्राप्त कर सकें। उस कुकर खांसी के लिए अति उत्तम नुस्खा बता रहा हूं मैं आपको। 3-3 ग्राम की मात्रा में दिन में 3 बार नारियल का तेल उस पेशेंट को पिला दीजिए जिसको कुकर खांसी है। 1 दिन में ही आशातीत लाभ मिलने लग जाता है। आवश्यकता अनुसार इस नुस्खे को चलाते रहिए। ऐसी छोटी छोटी अचूक जानकारी के लिए इस पेज को फॉलो कर दीजिए। दूसरों की भलाई का मान मोह बन गया हो तो जानकारी शेयर कर दीजिए। एक लाइक मेरे लिए